दिल्ली पुलिस और हरियाणा क्राइम ब्रांच की टीम ने मुठभेड़ में 1 लाख के इनामी बदमाश को किया ढेर। डॉक्टर की हत्या और लूट की घटना में शामिल था आरोपी। बंगाल के दार्जिलिंग में लैंडस्लाइड से 2 बच्चों की मौत। राहत और बचाव कार्य में जारी, प्रशासन मौके पर पहुंचा हुआ है। यूपी के हमीरपुर में नवेली पावर प्लांट काम करने के दौरान लोहे का जैक गिरने से एक मजदूर की मौत, दूसरा घायल। बीजेपी सांसद सुधांशु त्रिवेदी ने बिहार में एनडीए की सरकार बनने का दावा किया। कहा, एनडीए के पक्ष में आयोग मजबूत जनादेश। जम्मू कश्मीर के सोनमर्ग में सीजन की पहली बर्फबारी के बाद चारों ओर बर्फ की सफेद चादर, पर्यटकों में देखी जा रही है खुशी। ओडिशा के बरहामपुर में घर के बाहर बीजेपी नेता प्रतापास पांडा की गोली मारकर हत्या। शहर में तनाव का माहौल है, जांच में जुटी पुलिस। भोजपुरी स्टार पवन सिंह को पत्नी ज्योति सिंह का खुला चैलेंज। बोली, दोनों लोग मीडिया के सामने आकर जनता के सामने रख रहे हैं अपनी बात। यूएस के कैलिफोर्निया में एम्बुलेंस का हेलीकॉप्टर क्रैश होने से अफरा तफरी। हादसे में कई लोग घायल हुए। राहत और बचाव दल मौके पर मौजूद। यूपी के उन्नाव में पुलिस और बदमाशों के बीच में मुठभेड़ हुई। पुलिस की गोली से 2 बदमाश घायल। बिजनौर में पुलिस और दुष्कर्म के आरोपी के बीच हुई मुठभेड़। पुलिस की गोली से आरोपी घायल। कफ सिरप से हो रही मौतों के बाद जांच में 2 और कफ सिरप निकले जहरीले। तय मात्रा से ज्यादा खतरनाक केमिकल मिले। मध्य प्रदेश में दोनों कफ सिरप बैन। तमिलनाडु बीजेपी अध्यक्ष के अन्नामलाई ने कमल हसन पर साधा निशाना। कहा, कमल हसन ने एक राज्यसभा सीट के लिए बेच दी थी आत्मा। यूपी के बलरामपुर में अवैध धर्मांतरण के आरोपी चांगुर और उसके सहयोगियों के खिलाफ एटीएस ने दाखिल की चार्जशीट में विदेशी फंडिंग कराने के आरोपी की पुष्टि। मुंबई पुलिस ने 60 करोड़ की धोखाधड़ी मामले में अभिनेत्री शिल्पा शेट्टी से की पूछताछ। शिल्पा शेट्टी के पति राज कुंद्रा से भी हो चुकी है पूछताछ। मुंबई में वर्ली के पास तेज रफ्तार कार रेलिंग के टकराने के बाद समुद्र में जा गिरी। कड़ी मशक्कत के बाद पुलिस ने बचाई ड्राइवर की जान। यूपी के हाथरस में बंदरों ने छत पर खेल रही 2 साल की बच्ची पर किया हमला। छत से नीचे गिरी बच्ची, सीसीटीवी वीडियो आया सामने। बिहार विधानसभा का चुनाव लड़ने के लिए मैथिली ठाकुर का बयान आया सामने। बोली, मैं अपने गांव के निर्वाचन क्षेत्र से लड़ना चाहूंगी चुनाव। उत्तराखंड के चमोली में बद्रीनाथ धाम और हेमकुंड साहिब से लगातार हो रही है बर्फबारी। पहाड़ों पर लगातार होती बर्फबारी ने तापमान में गिरावट दर्ज की है। बिहार चुनाव को लेकर उद्धव गुट सांसद संजय राउत ने पीएम मोदी पर साधा निशाना। बोले, चुनाव से पहले 75 लाख महिलाओं को 10-10 हजार देकर वोट खरीदने की कोशिश हुई। बिहार के आरा में एक कार से भारी मात्रा में अवैध विदेशी शराब बरामद। पुलिस ने 2 तस्करों को गिरफ्तार किया। बंगाल में बीजेपी नेताओं पर हमले को लेकर सीएम ममता बनर्जी पर अमित मालवीय ने साधा निशाना। बोले, टीएमसी के गुंडों ने बीजेपी नेताओं पर हमला किया। आरोपियों को सीएम का संरक्षण है। बिहार के मोतिहारी में भारी बारिश के बाद बाढ़ की चपेट में 2 दर्जन से ज्यादा गांव। बाढ़ से प्रभावित लोगों ने रेलवे स्टेशन पर बनाया अपना आशियाना। छत्तीसगढ़ के धमतरी में डीएम और एसपी आवास इलाके में पहुंचाए दंतेल हाथी। लोगों में दहशत। यूएन में एक बार फिर से भारत ने पाकिस्तान को लगाई लताड़। भारत ने स्थायी प्रतिनिधि हरीश ने कहा, पाकिस्तान कश्मीर मुद्दे पर झूठ और भ्रम फैलाने की कर रहा है कोशिश। 2 चरणों में होंगे बिहार में विधानसभा चुनाव। 6 और 11 नवंबर को होगी वोटिंग। 14 नवंबर को मतगणना। यूपी के हमीरपुर में एक शख्स ने अपनी दादी को पीट कर मार डाला। पुलिस ने मुताबिक शराब के लिए पैसे न मिलने पर दादी से नाराज था शख्स। केंद्रीय वाणिज्य मंत्री पीयूष गोयल ने भारत के यूपीआई को कतर में लॉन्च किया और कहा कि दुनिया भर के बैंकों को जोड़ने का आसान और भरोसेमंद रास्ता है यूपीआई। बिहार में सीट बंटवारे से पहले ही महागठबंधन में सीएम और डिप्टी सीएम पद को लेकर खींचतान तेज। तेजस्वी और मुकेश सैनी ने जताया दावा, कांग्रेस हुई चुप। छत्तीसगढ़ के धमतरी में शराब की दुकान में चोरी वारदात। सीसीटीवी में कैद हुई। चोर ने शराब की बोतलें और 2400 रुपए पर हाथ साफ किए। लोक गायिका मैथिली ठाकुर बिहार में विधानसभा चुनाव लड़ सकती है। दरभंगा के अलीनगर सीट से लड़ सकती है चुनाव। नित्यानंद राय और विनोद तावड़े से मुलाकात के बाद गायिका मैथिली ठाकुर ने एक्स पर पोस्ट किया। लिखा, जो लोग बिहार के विकास के लिए बड़े सपने देखते हैं उनसे हुई हर बातचीत प्रेरित करती है। बुर्का पहने वोटरों की जांच को लेकर मुख्य चुनाव आयुक्त का बड़ा बयान। बोले, जरूरत पड़ने पर बुर्का हटाकर चेक करेंगे। आंगनबाड़ी कार्यकर्ता जांच में करेंगी सहयोग। सीजीआई पर हमला करने पर सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन का बयान। का मुख्य न्यायाधीश पर हमला निंदनीय और शर्मनाक है। बिहार के छपरा में मूर्ति विसर्जन के दौरान हादसा। आग से स्टंट करते वक्त एक शख्स ने अपने साथी पर फेंका पेट्रोल। व्यक्ति के झुलसने से बची अफरा तफरी। 7 राज्यों की 8 विधानसभा सीटों पर उपचुनाव का ऐलान। 11 नवंबर को वोटिंग। 14 नवंबर को नतीजे। इनमें राजस्थान, आंध्र प्रदेश और पंजाब की तरन की, कश्मीर की बड़गांव सीट शामिल है। झारखंड के जमशेदपुर में बाइक सवार 2 बदमाशों ने एक घर पर की ताबड़तोड़ फायरिंग। बदमाशों की तलाश में जुटी पुलिस। झारखंड के सरायकेला में ट्वीन ड्रग्स तस्कर गिरफ्तार। पुलिस ने तस्करों से 40 लाख रुपए की ब्राउन शुगर बरामद की। ग्वालियर में जय आरोग्य अस्पताल के कार्डियोलॉजी डिपार्टमेंट के आईसीयू वार्ड में चूहे घूमते दिखाई दिए। प्रशासन ने कार्डियोलॉजी डिपार्टमेंट के हेड से जवाब तलब किया। हरियाणा के नानौल में बंदरों का आतंक। बंदरों के झुंड ने 7 साल के बच्चे पर किया हमला। बंदरों के हमले से वीडियो वायरल। राहुल गांधी के मुख्य चुनाव आयुक्त पर व्यक्तिगत हमले पर बोले मुख्य चुनाव आयुक्त का राजनीतिक बयानबाजी पर चुनाव आयोग बोलता नहीं है। लोकतंत्र में ऐसा चलता रहता है।
पश्चिम बंगाल में बीजेपी सांसद और विधायक पर हुए हमले की पीएम मोदी ने की निंदा। यह घटना राज्य की दयनीय कानून व्यवस्था को दर्शाती है। जेएनयू के कार्यक्रम में विदेश मंत्री एस जयशंकर का बयान कहा, जब दुनिया में अस्थिरता का दौर तब भारत का उदय। भारत की प्रगति के 3 इंजन है, डिमांड, डेमोग्राफी और डेटा। मध्य प्रदेश के सिंगरौली में कलेक्टर ने जिला अस्पताल का अचानक निरीक्षण किया। अस्पताल में गंदगी और डॉक्टरों की गैर हाजिरी पर नाराजगी जताते हुए सैलरी काटने के आदेश दिए। फिर बदला मौसम का मिजाज। दिल्ली एनसीआर में अचानक हुई बारिश से तापमान में आई भारी गिरावट। जम्मू कश्मीर के किश्तवाड़ में समय से पहले हुई बर्फबारी से इलाके में सर्दी ने दस्तक दे दी है। मछेल घाटी में जमी बर्फ की मोटी परत। मनाली के ऊपरी इलाकों में बर्फबारी का दौर है जारी। रोहतांग पास और अटल टनल में बिछी बर्फ की सफेद चादर। नेपाल में हुई भारी बारिश से आई बाढ़ ने बिहार के पूर्वी चंपारण में असर दिखाना शुरू कर दिया। सड़कों पर 3 से 4 फीट तक भरा पानी। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने बंगाल बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष समीक भट्टाचार्य से फोन पर बातचीत कर सांसद खगेन मुर्मू के स्वास्थ्य के बारे में जानकारी ली। बिहार के मधुबनी में कोसी बैराज से 5 लाख क्यूसेक पानी छोड़े जाने से करीब 4 दर्जन गांवों में पानी भर गया। लोग ऊंची जगहों पर शरण लेने को मजबूर हैं। केदारनाथ धाम में हुई सीजन की पहली बर्फबारी। मौसम विभाग ने कहा कुछ दिनों में तेज होगी केदारनाथ में बर्फबारी। मुजफ्फरनगर पुलिस ने आलम मोहम्मद को लेकर सिर काटने की धमकी देने वाले नदीम को गिरफ्तार किया। 3 दिन के बाद पकड़े गए युवक ने थाने में मांगी माफी। आलम मोहम्मद के नारों पर बोले किरण रिजिजू, ये नारे देश को बांटने की साजिश है। देश में सभी धर्म के लोग सुरक्षित हैं और बराबर हैं। बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड्डा ने जलपाईगुड़ी में हमले के बाद सांसद खगेन मुर्मू से फोन पर की बात और उनके स्वास्थ्य की जानकारी दी। बिहार के जमुई में गिरफ्तारी से बचने के लिए घर के पानी की टंकी में छुपा शख्स। तलाशी के दौरान पुलिस ने शख्स को खोजा। पीएम मोदी के पोस्ट पर बोले बीजेपी नेता शुभेंदु अधिकारी का, पीएम मोदी के शब्द हमारे लिए प्रेरणा है। टीएमसी की हिंसा और धमकियों से नहीं डरेंगे। मध्य प्रदेश के शिवपुरी में सिंध नदी में गिरी कार। स्थानीय लोगों ने गाड़ी में सवार परिवार को बचाया। बंगाल हिंसा पर बोले बीजेपी नेता विनोद तावड़े। कहा, बंगाल में अराजकता चरम पर है। ममता बताएं, क्या जनता से मिलना बंगाल में अपराध हो गया है? यूपी के मुजफ्फरनगर में दर्दनाक सड़क हादसा। ट्रक और कार की भीषण भिड़ंत में 3 लोगों की गई जान, 1 घायल। अनुराग ठाकुर ने पश्चिम बंगाल की सरकार पर साधा निशाना। कहा, ममता राज में बंगाल में गुंडागर्दी और अराजकता चरम पर है। बंगाल में बीजेपी सांसद और विधायक हमले के मामले में टीएमसी का बयान। कहा, हम हिंसा का समर्थन नहीं करते। कोसी बैराज से छोड़ा गया 5 लाख क्यूसेक से ज्यादा पानी। मधुबनी के मधेपुर प्रखंड के कई गांव पानी में डूबे हैं। बिहार के सहरसा में कोसी बैराज के गेट खोले जाने से कई गांवों में आई बाढ़। सड़कों पर पानी भरने से 30 से ज्यादा गांव का संपर्क टूट गया। मथुरा में फलाहारी बाबा ने पीएम मोदी को लिखा पत्र। भारत के सभी मुसलमानों को पाकिस्तान भेजने और पाकिस्तान से सनातनियों को भारत बुलाने की अपील की। नेपाल की तराई में भारी बारिश से अररिया की 3 नदियां उफान पर। कई गांव पानी में डूबे। प्रशासन राहत और बचाव काम में जुटा हुआ है। बीजेपी नेता गौरव भाटिया ने टीएमसी पर लगाया गंभीर आरोप। कहा, टीएमसी के गुंडों ने बीजेपी सांसद पर हमला किया। अब बंगाल में बदलाव होगा। तिब्बत में माउंट एवरेस्ट के पास बर्फीले तूफान में फंसे 550 ट्रैक्टर्स। 300 ट्रैक्टर्स को सुरक्षित निकाला गया। 200 ट्रैक्टर्स को बचाने की कोशिश जारी। बरेली हिंसा मामले में अब तक 84 गिरफ्तारियां हुई हैं। 7 आरोपियों पर 15-15 हजार का जुर्माना लगा। इनाम घोषित किया गया है। पुलिस उनके बैंक खातों की भी जांच कर रही है। पीएम मोदी के बयान पर पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी का पलटवार। का सबूत बिना राज्य सरकार को दोषी ठहराना गलत है। सुप्रीम कोर्ट में आज 2020 दिल्ली दंगों के मामले में होगी सुनवाई। शर्जील इमाम, उमर खालिद और गुलफिशा फातिमा समेत 9 आरोपियों की जमानत याचिका पर सुनवाई होगी। जहरीले कफ सिरप से छिंदवाड़ा में बच्चों की मौत का मामला। पीड़ित परिवारों से मिले मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव। यूपी के कासगंज में दिन दहाड़े लूट की कोशिश। लूट का विरोध करने वाले जन सेवा केंद्र की संचालक पर किया गया जानलेवा हमला। छत्तीसगढ़ के भरतपुर में कोयला खदान में विस्फोट। 12 मजदूर गंभीर रूप से घायल हुए। कई गाड़ियां पत्थरों के नीचे दबी। पीएम मोदी ने वर्ल्ड पैरा एथलेटिक्स चैंपियनशिप में 22 मेडल जीतने वाली भारतीय टीम को बधाई दी। खिलाड़ियों ने 6 गोल्ड, 9 सिल्वर, 7 ब्रॉन्ज मेडल जीते। साउथ एक्टर विजय देवरकोंडा की कार का हुआ एक्सीडेंट। हैदराबाद बेंगलुरु पर बोलेरो कार ने पीछे से एक्टर की कार को मारी टक्कर। विजय देवरकोंडा ने सोशल मीडिया पर एक्सीडेंट के बाद सोशल मीडिया पर लिखा पोस्ट का लिखा, कार को टक्कर लगी है लेकिन हम सब ठीक है। कॉमेडियन भारती सिंह ने अपनी दूसरी प्रेगनेंसी की खबर साझा की। तस्वीर में पति हर्ष लिंबाचिया संग रोमांटिक पोज देते हुए बेबी बम्प लॉन्च किया। कन्नड़ सिनेमा के ब्लॉकबस्टर फिल्म कांतारा चैप्टर 1 का बॉक्स ऑफिस पर रिकॉर्ड तोड़ प्रदर्शन। फिल्म ने सिर्फ 3 दिन में 162.85 करोड़ रुपए की कमाई की है। सीजीआई गवाही पर हमले के आरोपी वकील पर बार काउंसिल ऑफ इंडिया ने की कार्रवाई। राकेश किशोर को किया गया निलंबित। रिलायंस फाउंडेशन की चेयरपर्सन नीता अंबानी ने वर्ल्ड पैरा एथलेटिक्स चैंपियनशिप में 22 मेडल जीतने पर खिलाड़ियों को बधाई दी और भारत में हुए सफल आयोजन को देश के लिए शानदार अनुभव बताया। कफ सिरप मामले में न्यूज 18 इंडिया से बोले मोहन यादव, बच्चों की मौत से दुखी हूं। दोषियों को कठोर सजा मिलेगी। सुप्रीम कोर्ट में सीजीआई पर हुए हमले की तेजस्वी यादव ने बताया शर्मनाक घटना। का धर्म की आड़ में कुछ लोग अपना जहर फेंक रहे हैं बाहर।
बिहार के सासाराम में स्कॉर्पियो और कार के बीच हुई टक्कर, सड़क हादसे में 3 की मौत, 2 घायल। बिहार चुनाव को लेकर कांग्रेस महासचिव केसी वेणुगोपाल का बयान, कहा महागठबंधन मजबूती से मैदान में है और बिहार में ही हमारी सरकार बनेगी। बिहार चुनाव की तारीखों पर बोले मंत्री अशोक चौधरी, हमारी तैयारी पूरी है, सीट बंटवारे पर जल्द होगी घोषणा। बिहार चुनाव की तारीखों के ऐलान पर बोले आरजेडी नेता शक्ति सिंह, कहा बिहार में बाढ़ और त्योहार की स्थिति को ध्यान में रखा जाना चाहिए। बिहार चुनाव की घोषणा पर बोले शिवराज सिंह चौहान, का प्रधानमंत्री मोदी के नेतृत्व में बिहार विकास की राह पर है, बिहार की जनता पर एनडीए को फिर आशीर्वाद मिलेगा। बिहार चुनाव के लिए चिराग पासवान ने लोगों से वोट करने की अपील की, कहा सभी बिहारवासी और प्रवासी अपने मताधिकार का प्रयोग करें। बिहार के सिवान में मछुआरे के जाल में फंसा 25 फीट लंबा और 50 किलो का विशाल अजगर, मौके पर मची अफरा-तफरी, वन विभाग ने अजगर को सुरक्षित जंगल में छोड़ा। बिहार चुनाव को लेकर पप्पू यादव का सोशल मीडिया पर पोस्ट, लिखा 14 नवंबर को वोट चोर बिहार से बाहर होंगे। लैंड फॉर जॉब मनी लॉन्ड्रिंग केस में लालू यादव के करीबी अमित कात्याल की याचिका पर सुप्रीम कोर्ट आज करेगा सुनवाई। प्रशांत किशोर का एनडीए सरकार पर वार, का इस बार बिहार में बदलाव तय है, निकम्मी सरकार जाएगी। यूपी के मुरादाबाद में जेल में बंद कैदी को नशीला पदार्थ पहुंचाने की कोशिश में एक आरोपी गिरफ्तार, पेशे से वकील हैं आरोपी युवक। कांग्रेस नेता राशिद अल्वी का चुनाव आयोग पर वार, कहा चुनाव आयोग पर भरोसा नहीं किया जा सकता, निष्पक्ष चुनाव हुए तो एनडीए नहीं लौटेगी। कॉमेडियन और कंटेंट क्रिएटर तन्मय भट्ट ने बने भारत के सबसे अमीर यूट्यूबर। तन्मय की कुल नेटवर्थ है 665 करोड़ रुपए। बिहार चुनाव पर बोले रविशंकर प्रसाद, एनडीए ने बिहार में विकास किया, जनता नीतीश और पीएम मोदी के साथ है। एकता कपूर ने वीडियो जारी कर मांगी माफी, एकता ने कई कलाकारों की आलोचना की, जिसके बाद उनका सोशल मीडिया पर विरोध हुआ था। बिहार के डिप्टी सीएम सम्राट चौधरी का बयान, कहा बिहार चुनाव लोकतंत्र का उत्सव है, हम चुनाव के लिए तैयार हैं। गाजा युद्ध खत्म करने को लेकर ईरान का बड़ा बयान, कहा हम हर शांति पहल का स्वागत करेंगे। लेबनान में हमले का दिल दिला देने वाला वीडियो आया सामने, इजराइल के ड्रोन हमले में दंपति की मौके पर मौत, चलती कार में लगी आग। अमेरिका के राष्ट्रपति ट्रंप ने नए टैरिफ का किया ऐलान, 1 नवंबर 2025 से दूसरे देशों में आने वाले मध्यम और भारी ट्रकों पर 25% टैरिफ लगेगा।